First of all, good morning to all of you. In the last few videos of class 11th accountancy, we discussed accounting is concerned with recording, classifying and summarizing of financial transaction and events and interpreting the result thereof. It aims at providing information about the financial performance of a firm to its various users such as owners, managers, employees, investors, creditors, suppliers of goods and services and tax authority and help them in taking important decisions. In the last few videos we discussed the concept and various definition of accounting, objective of accounting, role of accounting, accounting as a source of information, basic terms of accounting and importance of accounting. Today we will move to the second chapter of accountancy, that is theory base of accounting. You know, every subject have its own theory. On the basis of these theories, any term or subject can be easily understand, implement practically. So in accountancy there are various theories. By the study of these kind of theories, we can easily understand the process of accounting and various rules regarding accounting. Accounting theory can develop a theoretical base for the accounting for the accountant. This theory consists of principle, concepts, rules and guidelines and it brings uniformity and consistency to the process of accounting and enhance its utility to the different user of accounting information. So accounting information must be free from biasness, it means it is a reliable, as well as accounting information must be presented and available at right time. It can be easily understandable by the accountant in the same manner in which they are communicated, as well as any accounting information must be comparable with others financial statement of a company. So therefore there must be a theory base for the accounting information. By the help of accounting theory, we can easily develop a quality of reliability, relevance, understandability and comparability in the accounting information. So first of all, we understand what is the concept of accounting theory. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कोई भी सब्जेक्ट या कोई भी डिसिप्लिन स्टडी करने से पहले वो सब्जेक्ट का अपना कुछ न कुछ थ्योरी होता है. थ्योरी मीन्स कुछ सिद्धांत, प्रिंसिपल, कॉन्सेप्ट, रूल्स एंड गाइडलाइन होती हैं जो उस पूरे डिसिप्लिन को गवर्न करती है. जैसे अगर हम मैथ्स पढ़ते हैं तो कि मैथ्स के भी कुछ बेसिक थ्योरीज हैं, जैसे ऐड का रूल,
मल्टीप्लिकेशन का रूल, डिवाइड का रूल. तो दीज आर द बेसिक फंडामेंटल थ्योरीज विच हेल्प्स टू द स्टडी, विच हेल्प्स इन स्टडी ऑफ मैथमेटिक्स. वैसे ही अगर हम साइंस पढ़ते हैं तो दे आर वेरियस लॉज एंड थ्योरी रिकॉर्डिंग टू द स्टडी ऑफ साइंस. उसी तरह से जब हम अकाउंटेंसी पढ़ते हैं, बिकॉज इट इज़ अ वेरी डिफरेंट डिसिप्लिन फ्रॉम अदर सब्जेक्ट, सो जब हम अकाउंटिंग की बात करते हैं तो एक अकाउंटेंसी एक अलग डिसिप्लिन है. और अकाउंटिंग का मेन एम होता है अकाउंटिंग यूजर्स को, जो कंपनी के रिलेटेड यूजर्स हैं, पार्टीज हैं, चाहे वो इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल हो, उनको अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन पहुंचाना होता है. अगर वो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन रिलायबल नहीं होती, रिलेवेंस नहीं होती है, कंपेरेबल नहीं होती है, अंडरस्टैंडेबल नहीं होती है, तो वो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन सही नहीं मानी जाती. तो अगर हम एक अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन में ये चारों क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स चाहते हैं तो उसके लिए हम बेसिक स्टैंडर्ड की ज़रूरत होती है. उसके लिए अकाउंटिंग में कई तरह के प्रिंसिपल डेवलप किए गए हैं, कॉन्सेप्ट डेवलप किए गए हैं, कन्वेंशन डेवलप किए गए हैं, रूल्स डेवलप किए गए हैं, गाइडलाइन डेवलप किए गए हैं, जिसकी हेल्प से हर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अपनी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन में रिलायबिलिटी के साथ साथ रिलेवेंस, कंपेरेबिलिटी एंड अंडरस्टैंडेबिलिटी जैसे क्वालिटीज़ को इंक्लूड कर पाता है. वहीं साथ ही साथ अगर हम बात करें तो आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि एक अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन सिर्फ प्रेजेंट करना ही ज़रूरी नहीं होता. कि साल बिजनेस ओपन किया, डे टू डे ट्रांजैक्शन हो रहा है, उसको रिकॉर्ड कर रहे हैं, एज वेल एज हम उनसे रिलेटेड प्रूफ रख रहे हैं. ओके, हम अपने बिजनेस में अपने अकॉर्डिंग कॉन्सेप्ट एंड कन्वेंशन को फॉलो कर रहे हैं, और दूसरा बिजनेस जब रिकॉर्ड कर रहा है अपने ट्रांजैक्शन इवेंट्स को तो वो अलग तरह के रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहा है, कॉन्सेप्ट एंड कन्वेंशन को फॉलो कर रहा है. तो क्या मेरा कंपैरिजन उस अदर बिजनेस की फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ हो सकता है? नहीं. ये तो वही बात हो गई कि बिहार बोर्ड वाले बच्चे का कंपैरिजन यूपी बोर्ड के बच्चों के साथ किया जा रहा है, क्योंकि बिहार बोर्ड में पढ़ाने का करिकुलम अलग है, मोड ऑफ एग्जामिनेशन अलग है. तो जो बिहार बोर्ड का लड़का अगर 60% 12th में ला रहा है और यूपी बोर्ड का लड़का अपने यहाँ 80% मार्क्स लेकर आ रहा है अपने 12th में, तो क्या इन दोनों के बीच में कंपैरिजन किया सकता है? कंपैरिजन तभी किया जा सकता है जब दोनों सेम मेथड के मोड ऑफ एग्जामिनेशन को फॉलो करें, सेम टाइम की उनकी टीचिंग एप्टीट्यूड हो, जो सेशन हो ऑफ दिस टीचिंग का, लर्निंग का, वो सेम हो, करिकुलम सेम हो, तभी हम दोनों के बीच में कंपैरिजन कर सकते हैं. अगर दोनों के बीच में कंपैरिजन तब तक नहीं हो सकता जब तक उनके बीच में कोई एक बेस ना हो जो दोनों में कॉमन हो. सपोज एक एग्जांपल लेते हैं, और दो कंपनी हैं, दोनों कंपनी कॉस्मेटिक बिजनेस में वर्क करती हैं, लेकिन एक कंपनी का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो अपना क्या करता है, हर 6 मंथ पे प्रॉफिट एंड लॉस कैलकुलेट करता है, बल्कि जो दूसरा बी कॉस्मेटिक कंपनी है वो 8-8 महीने पे अपनी प्रॉफिट कैलकुलेट करती है. तो क्या दोनों के बीच में कंपैरिजन किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता, क्योंकि दोनों का जो पीरियड ऑफ अकाउंटिंग है वो अलग अलग है. और आपको पता है हो सकता है कि 6 महीने में वो सीजनल फैक्टर आए कॉस्मेटिक के, हो सकता है ना आए 8 महीने वाले में आ जाए. तो इस बेसिस पे अगर हमें डिसीज़न लेना होगा तो ना दोनों के बीच में कंपेरेबिलिटी नहीं हो पाएगी, तो दोनों में कॉमन होना चाहिए कुछ ना कुछ. इसीलिए अकाउंटिंग में कुछ थ्योरीज, कॉन्सेप्ट, कन्वेंशंस, प्रिंसिपल एंड गाइडलाइन डेवलप की गई है
With the help of these guidelines, concept and convention, we easily grab the qualities of accounting information. So, first of all, we study the first principle, that is the generally accepted accounting principle. In order to maintain uniformity and consistency in accounting records, certain rules or principles have been developed which are generally accepted by the accounting professions. These rules are called different names such as principle, concept, convention, postulates, assumption and modifying principle. So, generally accepted accounting principle kya hai? Accounting records mein uniformity lane ke liye, consistency lane ke liye. Ab main bata chuka hoon ki uniformity aur consistency ki kyun zarurat hai? Kyunki uske bina hum kisi bhi accounting record mein comparability nahi kar sakte. Unka comparison nahi kar sakte aur ye nahi bata sakte ki kaun company kisse better hai. Consistency ki zarurat isliye hoti hai kisi bhi organization mein. दो चीज़ें अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन में यहाँ बात किया जा रहा है. यूनिफॉर्मिटी का मतलब है कि दो कंपनी जो अकाउंटिंग रिकॉर्ड को फॉलो करने के लिए जो मेथड यूज़ कर रही है वो सेम होना चाहिए, तभी उन दोनों के बीच में कंपैरिजन हो पाएगा. कंसिस्टेंसी की ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि कंपनी खुद को अपने प्रीवियस ईयर से फॉलो कंपैरिजन कर सके. जैसे अगर एक ही बंदा अपनी क्लास 11 जो है बिहार बोर्ड से पढ़ता है और 12 जो है यूपी बोर्ड से पढ़ता है, तो क्या अपनी ग्रो को मेज़र कर सकता है? नहीं, क्योंकि 11th में कंडीशन अलग थी, बेस अलग था, और 12 में बेस अलग है, कंडीशन अलग है. तो खुद को भी खुद से कंपैरिजन करने के लिए विद द पास्ट ईयर बेस सेम होना चाहिए. तो कंसिस्टेंसी, सो द अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स जो होने चाहिए वो यूनिफॉर्मिटी के साथ साथ कंसिस्टेंस भी होने चाहिए. यानी हर साल हम अपने बिजनेस में लगातार चेंजेस ना करें. अगर हम हर साल चेंज करेंगे तो जाहिर सी बात है हम अपने आप को प्रीवियस ईयर से भी कंपैरिजन नहीं कर पाएंगे. तो इसके लिए प्रोफेशनल्स ने कई तरह के रूल्स एंड प्रिंसिपल को डेवलप किया है अकाउंटिंग रिकॉर्ड में क्या लगाने के लिए, यूनिफॉर्मिटी एंड कंसिस्टेंसी लाने के लिए कुछ रूल्स एंड प्रिंसिपल डेवलप किए गए हैं. दिस इज कॉल्ड जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, इट इज़ ऑल्सो नोन एज गैप. आपसे कभी कभी शॉर्ट फॉर्म पूछा जा सकता है गैप, व्हाट इज़ अ गैप. इन ऑर्डर टू मेंटेन यूनिफॉर्मिटी एंड कंसिस्टेंट इन अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स सर्टेन रूल्स और प्रिंसिपल हैव बीन डेवलप्ड व्हिच आर जनरली एक्सेप्टेड बाय द अकाउंटिंग प्रोफेशंस एंड दीज प्रिंसिपल विल ऑल्सो नोन एज द प्रिंसिपल्स, कॉन्सेप्ट, कन्वेंशन, पोस्टुलेट्स, एजम्पशन एंड मॉडिफाइंग प्रिंसिपल. सो द टर्म प्रिंसिपल हैव बीन डिफाइंड बाय AICPA, a general law or rule adopted or professed as a guide to action, a settled ground or basis of conduct or practice. The word generally means in general manner, that is pertaining to the many person or cases or occasions. Thus, generally accepted accounting principle refers to the rules or guideline adopted for recording and reporting of business transaction in order to bring uniformity and preparation of and presentation of financial statement. Okay, so what is generally accounting principle? Simple word में अगर आप बात करें generally accepted accounting principle मतलब वो accounting principle जिसे generally सब लोग क्या करते हैं, accept करते हैं. All types of business, all types of companies, whether it is whole partnership, partnership, किसी भी तरह की हो, वो उन सारे principle को follow करती है. किस लिए फॉलो करती है? फॉर द प्रिपरेशन एंड द प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट. जो एट द एंड ऑफ द अकाउंटिंग पीरियड कंपनी अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करती है तो उन सारे प्रिंसिपल्स को फॉलो करती है, ताकि जो हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन के आ रहा है उसमें यूनिफॉर्मिटी हो और कंसिस्टेंसी हो. वॉट इज़ द पर्पज ऑफ यूनिफॉर्मिटी? सो द अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन शुड बी कंपेरेबल विद द अदर कंपनी. And what is the purpose of consistency? By the help of consistency, we compare its own company position with the previous year position.
इस साल का कंपैरिजन हम प्रीवियस ईयर से इजीली कर सकते हैं। वन मोर इम्पॉर्टेंट पैराग्राफ रिलेटेड टू दिस, दीज प्रिंसिपल आर ऑल्सो रेफर्ड एज कॉन्सेप्ट एंड कन्वेंशन। द टर्म कॉन्सेप्ट रेफर्स टू द नेसेसरी अजम्पशन एंड आइडिया विच आर फंडामेंटल टू अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस। एंड देन द टर्म कन्वेंशन कैन नॉट कस्टम्स और ट्रेडिशन एज अ गाइड टू द प्रिपरेशन ऑफ अकाउंटिंग स्टेटमेंट। इन प्रैक्टिस द सेम रूल और गाइडलाइन हैव बीन डिस्क्राइब्ड बाई वन ऑथर और एज अ कॉन्सेप्ट बाई अनदर एज अ पॉस्टुलेट एंड स्टिल बाई अनदर एज कन्वेंशन। दिस एट टाइम बिकम्स कन्फ्यूजिंग टू द लर्नर। इंस्टेड ऑफ गोइंग इन टू द सीमेंटिक्स ऑफ दीज टर्म्स, इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू कॉन्सेंट्रेट ऑन द प्रैक्टिबिलिटी ऑफ देयर यूजेस। फ्रॉम द प्रैक्टिबिलिटी व्यू पॉइंट, इट इज़ ऑब्जर्व दैट वेरियस टर्म्स सच एज प्रिंसिपल, पॉस्टुलेट, कन्वेंशन, मॉडिफाइंग प्रिंसिपल, एजम्पशन हैव बीन यूज इंटरचेंजेबली आर रेफर्स टू द बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स इन द प्रेजेंट चैप्टर। ये मैंने पैरा इसलिए आपको पढ़ाया है क्योंकि इन द क्लास 11 आपको इस पर ज़्यादा वर्क नहीं करना है कि वॉट इज प्रिंसिपल, वॉट इज कन्वेंशन, वॉट इज कॉन्सेप्ट, ये बेसिक चीज़ें क्या हैं, वॉट इज पॉस्टुलेट्स, इस पर ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं करना है। ये सारी चीज़ें आपको क्लियरली आपको अंडरस्टैंडेबल हो जाएगी जब आप किसी चीज़ को स्टडी करते हैं। तो व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन द पॉस्टुलेट्स, कॉन्सेप्ट एंड कन्वेंशन। तो अगर हम सिंपली बात करें तो कॉन्सेप्ट का मतलब होता है नेसेसरी अजम्पशन एंड आइडियाज। अजम्पशन मतलब किसी काम को करने के लिए हम कुछ अजम्पशन एज्यूम करते हैं, एज्यूम करते हैं ना, माना। सो एज कॉन्सेप्ट का मतलब होता है नेसेसरी अजम्पशन एंड आइडियाज एंड विच आर फंडामेंटल टू अकाउंटिंग प्रैक्टिस। एंड कन्वेंशन का मतलब कस्टम और ट्रेडिशन एज अ गाइड टू द प्रिपरेशन ऑफ अकाउंटिंग स्टेटमेंट, यानी वो चीज़ें जो बहुत पहले से चली आ रही हैं, जिसे हम कहते हैं ना परंपराएं। सो कॉन्सेप्ट का मतलब होता है बेसिक अकाउंटिंग फंडामेंटल, बेसिक अकाउंटिंग अजम्पशंस एंड व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ कन्वेंशन। कन्वेंशन मतलब परंपरा, जैसे हिंदी में कहते हैं परंपरा चली आती है। तो ऑल द दीज प्रिंसिपल रूल्स विच आर फॉलोड बाय द कंपनी फ्रॉम वेरियस टाइम। तो बहुत टाइम से हम कोई भी चीज़ों को फॉलो करते हैं तो वो कन्वेंशन बन जाती है। वेयर इज व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट मीन्स द बेसिक अकाउंटिंग अजम्पशंस। इतना आप जान लीजिए, बाकी उन सब में क्या डिफरेंस है, पोस्टुलेट्स, इनके बारे में समय आने पे आपको वो चीज़ें अंडरस्टैंड हो जाएंगी। तो आज हम लोगों ने अभी तक ये पढ़ा, क्योंकि हम उसको समराइज कर देते हैं कि अकाउंटिंग का मेन एम होता है जो भी ट्रांजैक्शन इवेंट्स हमारे बिजनेस में हो रहे हैं उनको क्या करना, उनको रिकॉर्ड करना, मेजरिंग करना, आइडेंटिफाई करना, ठीक, और उससे इंफॉर्मेशन निकालना। किसके लिए? रिलेटेड यूज़र ऑफ द कंपनी, जो कंपनी से रिलेटेड यूज़र्स हैं, जो रिलेटेड पार्टीज़ हैं, उनके लिए अकाउंटिंग करके इंफॉर्मेशन जनरेट करना और उनको वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना ताकि वो डिसीज़न ले सकें। ओनर्स इंटरनल यूज़र हैं तो बिज़नेस रिलेटेड डिसीज़न लेंगे, एक्सटर्नल यूज़र हैं तो वो खुद से रिलेटेड कोई डिसीज़न लेंगे। मतलब उनका मेन एम है टू टेक अ डिसीज़न। फर्स्ट पॉइंट इज़ क्लियर। दूसरी बात ये है, एवरी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन मस्ट हैव 4 इम्पॉर्टेंट क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स। हर अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन में 4 तरह की क्वालिटी होनी चाहिए। रिलेवेंस होना चाहिए, रिलायबिलिटी होनी चाहिए, अंडरस्टैंडेबिलिटी होनी चाहिए, कंपेरेबिलिटी होनी चाहिए। रिलायबिलिटी मतलब ट्रस्टेबल होनी चाहिए, फ्री फ्रॉम बायस होनी चाहिए। रिलेवेंस का मतलब टाइमली अवेलेबल हो हमारे लिए। थर्ड वन कंपेरेबल, हम उसको ईजिली कंपेयर कर सकें। एंड नंबर 4, अंडरस्टैंडेबल, समझने योग्य होनी चाहिए। इतना क्लियर हो गया। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट है कि अगर हम जहाँ कंपेरेबिलिटी की बात करते हैं, रिलायबिलिटी के लिए तो बना दिया गया रूल कि एक अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन, अकाउंटिंग में कोई भी ट्रांजेक्शन इवेंट्स को रिकॉर्ड करने के लिए उसके लिए प्रूफ होना चाहिए, एविडेंस होना चाहिए। पर्सनल जजमेंट में आप कोई ट्रांजेक्शन इवेंट्स को रिकॉर्ड नहीं कर सकते, उन्हीं ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड कर सकते हैं जो मनी में मेजर हो सकते हैं।
पहली बात रिलायबिलिटी के लिए क्लियर हो गया। रिलेवेंस का मतलब ये है कि एवरी कंपनी शुड फॉलो एन अकाउंटिंग ईयर, रिलेवेंस, ताकि हर कंपनी अपना एक अकाउंटिंग पीरियड डिसाइड करेगी। अकाउंटिंग पीरियड में क्या होगा, वो डिसाइड करेगी कि उसका अकाउंटिंग पीरियड एक महीने का रहेगा, छः महीने का रहेगा, 12 महीने का, डिसाइड करो। और जैसे ही अकाउंटिंग पीरियड ख़त्म होगा, उसको अपने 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 बिजनेस का फाइनेंशियल पोजिशन, फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना है। तो रिलेवेंस का भी क्वालिटी आ जाएगी हमारे पास। अंडरस्टैंडेबिलिटी का प्रॉब्लम आ रही थी कि जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन, जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट हम प्रिपेयर कर रहे हैं, वो अकाउंटेंट को समझ में आनी चाहिए। हम इतना मेहनत करके अकाउंटिंग कर रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं, मेजरिंग कर रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, समराइजिंग कर रहे हैं, इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, लेकिन उसका एम क्या है कि जो एक जो रिलेटेड पार्टीज हैं उसको समझ सकें। तो समझने के लिए क्या होना चाहिए, प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए, ताकि उस फॉर्मेट को स्टडी करके अगर कोई भी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन उस फॉर्मेट में आती है तो आप उसको समझ सकें। जैसे आप छोटे थे, आपको कोई बिल दे देता था तो आप समझ नहीं पाते थे कि इसमें कहाँ प्राइस लिखा है, कहाँ क्या लिखा है, कहाँ कहाँ पे डिटेल्स लिखा है, कहाँ इसकी कोई भी, अगर आपको आइटम्स शुरू शुरू में दे दिया जाता है, कोई भी फॉर्मेट दे दिया जाता है, तो आप उसको समझ नहीं पाते हो कि कहाँ पे कौन सी वैल्यू लिखी हुई है प्रैक्टिकली वर्ड में। लेकिन जब आपको उस फॉर्मेट की स्टडी करा दी जाती है, तो जब आप उस चीज़ को बाद में कभी देखते हो, तो आपको समझ में आ जाता है कि हाँ, इस डॉक्यूमेंट का ये कहने का मतलब है। जैसे आपने क्लास 10th में कई तरह के न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, तो जब कोई नया नया चैप्टर आप स्टार्ट करते हो तो उसके प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को देखोगे तो आपको डर लगेगा कि अरे ये क्या लिखा हुआ है, इसको कैसे सॉल्व करें। लेकिन वही जब चैप्टर आप पढ़ लेते हो तो उस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपको उसकी मीनिंग समझ में आ जानी चाहिए कि इसमें क्वेश्चन में करना क्या है। तो उसी तरह से अंडरस्टैंडेबिलिटी तब तक डेवलप नहीं हो सकती जब तक हम अकाउंटिंग के फॉर्मेट्स को स्टडी नहीं करेंगे। तो जो तीन चीज़ें हैं वो तो क्लियर हैं कि रिलायबिलिटी आ सकती है अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन में। हम ट्रांजेक्शन इवेंट्स को तभी रिकॉर्ड करेंगे जब उसका कोई एविडेंस होगा। दूसरा, रिलेवेंस, एक अकाउंटिंग पीरियड डिसाइड करेंगे और टाइम टू टाइम अपने बिजनेस का फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करेंगे, तो टाइमली हमें इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी और टाइम पे मिलती रहेगी। नंबर थर्ड, अंडरस्टैंडेबिलिटी के लिए हम लोगों ने क्या कदम उठाया कि भैया हर अकाउंटिंग का क्या होना चाहिए, प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए, ताकि रिलेटेड यूज़र्स जो हैं वो उस फॉर्मेट को देख के समझ जाएं कि ये इन्फॉर्मेशन क्या कहना चाह रही है, और उसके अकॉर्डिंग हमें डिसीजन ले लें। अब रही बात द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट इज़ कंपेरेबिलिटी। अकाउंटिंग को हम कंपेरेबिलिटी कैसे बना सकते हैं, जो अकाउंटिंग से इन्फॉर्मेशन आएगी, कैसे हम पता करेंगे कि हम दूसरों कंपनी से बेटर हैं या पिछले साल से बेटर हैं। ध्यान समझिएगा, एक कंपनी दो तरह से कंपैरिजन करती है, विथ अदर फर्म एंड विथ ओन फर्म। अगर हम अपने आप को खुद से कंपैरिजन करते हैं तो हम अपने पास्ट ईयर से प्रेजेंट करते हैं। सपोज कंपनी 2011-12 में इतना प्रॉफिट कमाई, 2012-13 में इतना प्रॉफिट कमाई, तो हमें पता करना होगा ना कि कंपनी ग्रो कर रही है कि डिक्लाइन कर रही है। तो कंपेरेबिलिटी के लिए, खुद से कंपैरिजन करने के लिए अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन क्या होनी चाहिए, कंसिस्टेंस होनी चाहिए, एंड एज वेल एज क्या होनी चाहिए, यूनिफॉर्मिटी ऑफ अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, ताकि हम दूसरों के साथ भी अपने आप को कंपैरिजन कर सकें। यानी एक्स लिमिटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ द एक्स लिमिटेड ईजली कंपेयर्ड विद द फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ वाई कंपनी। सो आई होप इतना डीप डिस्कशन के बाद, इतना लेंथी डिस्कशन के बाद, आई होप आपको थ्योरी बेस ऑफ अकाउंटिंग की इम्पोर्टेंस समझ में आ गई होगी, ठीक है, कि हम अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन के लिए थ्योरी बेस की ज़रूरत क्यों है। क्योंकि विद द हेल्प ऑफ दीज प्रिंसिपल कॉन्सेप्ट कन्वेंशन वी प्रिपेयर्ड, वी फॉर्मुलेट अ सम काइंड ऑफ थ्योरी विच इंक्लूड्स प्रिंसिपल गाइडलाइन रूल्स कॉन्सेप्ट एंड कन्वेंशन विच हेल्प्स टू मेंटेन यूनिफॉर्मिटी एंड कंसिस्टेंसी इन अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स।
सो आफ्टर द डिस्कशन ऑफ थ्योरी बेस ऑफ अकाउंटिंग, इम्पोर्टेंस ऑफ थ्योरी बेस एंड वाई इट इज इम्पोर्टेंट, वी डिस्कस्ड बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट. दीज आर ऑल्सो नोन एज जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल. यू नो द कॉन्सेप्ट मीन्स द फंडामेंटल आइडिया ऑफ बेसिक एजम्पशन ऑफ अकाउंटिंग. एंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ कन्वेंशन? कन्वेंशन मीन्स कोई भी एनी रूल्स विच आर इम्प्लीमेंट इन द बिजनेस फ्रॉम वेरी लॉन्ग टाइम. यानी कोई भी रूल या गाइडलाइन या प्रिंसिपल हम कई सालों से चला रहे हैं अपने बिजनेस में तो उसे कन्वेंशन कहेंगे. कॉन्सेप्ट कहेंगे तो इधर इज अ फंडामेंटल आइडिया. सो हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं? बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स. वॉट इज बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स? बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स द फंडामेंटल आइडियाज और बेसिक एजम्पशन. यानी फॉर द प्रिपरेशन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट वी मस्ट फॉलो द फंडामेंटल आइडियाज ऑफ बेसिक अकाउंटिंग एजम्पशन. सो द इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आर एज फॉलोज: बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट, अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट, कॉस्ट कॉन्सेप्ट, ड्यूल एक्सपेक्ट कॉन्सेप्ट, ड्यूअलिटी, रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन कॉन्सेप्ट, मैचिंग कॉन्सेप्ट, फुल डिस्क्लोजर कॉन्सेप्ट, कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट, कंजर्विटिज्म दैट इज प्रोड्यूस, मटेरियलिटी, ऑब्जेक्टिविटी कॉन्सेप्ट. सो देयर आर 13 इम्पॉर्टेंट बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स. आज हम लोग सिर्फ एक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट को स्टडी करेंगे ड्यू टू द लैक ऑफ टाइम. ताकि और उसको समझाएंगे भी कि ये कॉन्सेप्ट एंड कन्वेंशन कैसे हेल्पफुल है फॉर द बिजनेस. अकॉर्डिंग टू द बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, बिजनेस हैज अ डिस्टिंक्ट एंड सेपरेट एंटिटी फ्रॉम इट्स ओनर. पहली लाइन से ये सब चीज क्लियर हो जाता है. अकॉर्डिंग टू बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, बिजनेस हैज अ डिस्टिंक्ट एंड सेपरेट एंटिटी फ्रॉम इट्स ओनर. मतलब ये कि बिजनेस का ओनर और ये बिजनेस दोनों की एंटिटी अलग होगी. और आप देखते भी हैं, आपने रिलायंस कंपनी को देखा है, ठीक, अंबानी फैमिली की है. तो रिलायंस कंपनी का बैंक अकाउंट और अंबानी का बैंक अकाउंट, क्या दोनों बैंक अकाउंट एक तरह से ट्रीट किए जाते हैं? नहीं सर. बिजनेस के कोई भी ट्रांजैक्शन होते हैं तो वो रिलायंस कंपनी के नाम से किए जाते हैं, अंबानी के नाम से नहीं किए जाते. बिकॉज कंपनी हो या कोई भी बिजनेस है, उसको एक अपनी आइडेंटिटी मिली होती है फ्रॉम द कंपनीज एक्ट 1956 एंड 2013. कंपनी इज एन आर्टिफिशियल पर्सन. यानी वो एक खुद पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है, एंड अंबानी एक खुद पर्सन. तो अंबानी की एंटिटी अलग है और रिलायंस कंपनी की एंटिटी क्या है? अलग है. सो द फर्स्ट एंड बेसिक अजम्पशन इज दैट कि भैया कंपनी अलग है, ओनर अलग है. ऐसा क्यों करते हैं? इट मींस दैट फॉर द पर्पस ऑफ अकाउंटिंग द बिजनेस एंड इट्स ओनर आर टू बी ट्रीटेड एज टू सेपरेट एंटिटी. कीपिंग दिस इन व्यू, व्हेन अ पर्सन ब्रिंग्स इन सम मनी एज अ कैपिटल इन टू द बिजनेस, एन अकाउंटिंग रिकॉर्ड इज ट्रीटेड एज लाइबिलिटी ऑफ द बिजनेस टू द ओनर. हियर वंस एंटिटी इज अज्यूम्ड टू गिविंग मनी टू अनदर डिस्टिंक्ट एंटिटी. सिमिलरली व्हेन द ओनर विदड्रॉ एनी मनी फ्रॉम द बिजनेस और हिज पर्सनल एक्सपेंसेस ड्रॉइंग, इट इज ट्रीटेड एज रिडक्शन इन द ओनर्स कैपिटल एंड कॉन्सिक्वेंटली अ रिडक्शन इन द लाइबिलिटी ऑफ द बिजनेस. मैंने बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स पढ़ाया था कि नहीं आपको चैप्टर में? उसमें एक टर्म आया था कैपिटल एंड ड्रॉइंग. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कैपिटल? एनी अमाउंट इन्वेस्टेड बाय द ओनर इन द बिजनेस, इट इज नोन एज कैपिटल. व्हाट इज ड्रॉइंग?
any amount or goods withdrawn by the owner from the business for personal use, it is known as drawing. जब business मेरा ही है तो हम business में पैसा लगाएं या पैसा निकालें क्या फ़र्क पड़ता है? लेकिन ये दोनों टर्म आया क्यों? बिकॉज ऑफ बिजनेस अलग है और उसका ओनर अलग है, दोनों की एंटिटी अलग है. बिकॉज ऑफ अकॉर्डिंग टू बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, बिजनेस हैज अ डिस्टिंक्ट एंड सेपरेट एंटिटी फ्रॉम इट्स ओनर. बिजनेस एंड उसका ओनर दोनों एक सेपरेट एंटिटी है. इसीलिए जब कोई बिजनेसमैन अपने ही बिजनेस में कैपिटल लगाता है, पैसा लगाता है, तो हम क्या कहते हैं? कैपिटल लगा रहा है. उसकी एंट्री भी पास होती है, उसको भी ट्रांजैक्शन एंड इवेंट की तरह रिकॉर्ड किया जाता है. और अगर वही बिजनेसमैन अपने ही बिजनेस से पैसा निकालता है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, तो कहते हैं ड्राइंग कर रहा है. जब पैसा लगाता है ओनर अपने ही बिजनेस में, तो उसे लाइबिलिटी की तरह ट्रीट किया जाता है. और जब पैसा निकालता है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, तो वही बिजनेस कहता है कि मेरी लायबिलिटी कम हो रही है, क्योंकि जितना उसने पैसा निकाला लगाया था वो निकाल रहा है. सो बेसिक फंडा समझ में आया? हाँ सर, समझ में आया कि व्हाट इज बिजनेस एंटिटी कॉन्ट. अकॉर्डिंग टू दिस फंडामेंटल कॉन्सेप्ट, बिजनेस हैज अ सेपरेट एंटिटी फ्रॉम इट्स ओनर. सो द बिजनेस एंड इट्स ओनर आर टू बी ट्रीटेड एज टू सेपरेट एंटिटी. फॉर एग्जाम्पल, when a businessman invested money in the business, in his business it will be treated as capital, and when businessman withdraw some amount from the business for personal purpose, so it will be treated as wrong. तो इससे बड़ा प्रूफ क्या मिलेगा कि बिजनेसमैन अलग है बिजनेस अलग है? नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके बाद के जो भी अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट हैं, कन्वेंशन है, उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे. ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग पार्ट है अकाउंटिंग का, और इसको हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे. सो आज के लिए इतना ही. थैंक यू. थैंक्स अ लॉट.